أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. صدق الله العظيم. محترم بھائیو دوستو بزرگو، سورہ طہٰ کی چند آیتیں ہمارے سامنے تلاوت ہوئی. اس سے پہلے سورہ طہٰ کی تقریباً 8 آیتوں کا درس ہوا تھا. آج کی اس مجلس میں بھی تقریباً 8 یا 9 آیتوں کا مفہوم اور اس کے متعلق کیا اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں بیان فرمایا ہے وہ ذکر کیا جائے گا. پچھلی مجلس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی تھی، یہ بات آئی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے پچھلی مجلس میں جن آیتوں کی تلاوت کی گئی اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ مفہوم اور مضمون بیان کیا ہے کہ قرآن پاک بہت بڑی ہستی کا نازل کیا ہوا ہے، ایک ایسے پروردگار اور خالق اور مالک کا نازل کیا ہوا ہے جس کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا. تو اللہ تعالیٰ کی مختلف صفات بیان فرمانے کے بعد اس میں یہ بیان کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک نازل کیا، اور یہ مضمون اور مفہوم اللہ تعالیٰ نے اس لیے بیان کیا تاکہ آگے جو باتیں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں وہ لوگوں کے لیے سننا اور لوگوں کا اس کو قبول کرنا آسان ہو جائے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے قرآن پاک کی اہمیت پر اور اپنی صفات پر اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے شروع میں روشنی ڈالی. ابھی جو آیت 90 نمبر کی آیت ابھی جو تلاوت کی، وہل عطا کا حدیث و موسیٰ، یہاں سے اس سورت میں جو بڑا قصہ بیان کیا گیا ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ ہے، وہ اس آیت کریمہ سے شروع ہو رہا ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں یا قرآن پاک کی مختلف صورتوں میں کیوں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان کیا؟ قرآن پاک میں جتنے انبیاء کے قصے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں اس میں سب سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو اللہ تعالیٰ نے مختلف پاروں میں اور الگ الگ صورتوں میں اس قصے کے الگ الگ حصوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. اس کی وجہ علماء نے لکھی ہے، 4 یا 5 وجہ ہیں جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو اس صورت میں اور قرآن پاک کی دوسری صورتوں میں بیان کیا ہے. سب سے پہلی بات کہ اللہ تعالیٰ مکے کے کافروں کو یہ پیغام دینا چاہتے تھے کہ دیکھو، نبی بنا کر کسی کو بھیجا جانا اور کسی پر ہمارا کلام کا اتارا جانا یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے. اس سے پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی بہت سے انبیاء آئے ہیں، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت ابراہیم اور بہت سارے انبیاء آئے ہیں جن پر ہم نے اپنا کلام اتارا، جن پر ہم نے اپنے صحیفے اتارے، جن پر ہم نے اپنا پیغام مخلوق کے نام، جو اپنا ہمارا میسج اور پیغام تھا وہ ہم نے اپنے نبی کے واسطے سے بھیجا. تو یہ کوئی اچھمبے کی یا کوئی انوکھی بات نہیں ہے
कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से सुनकर कोई ताज्जुब की बात करो। मक्के के काफिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाते थे और यूँ कहते थे कि अच्छा, अल्लाह ने तुमको नबी बनाया और तुम पर जो है वो जिब्राइल के ज़रिए से अल्लाह ताला कुरान उतारते। तो अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ सूरतों में ये किस्से बयान फरमाए ताकि मक्के के काफिरों को ये पैगाम जाए कि ये कोई पहली बात नहीं हुआ है कि आसमान का ज़मीन से रिश्ता कायम हुआ है। सदियों से अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ये सिलसिला शुरू फरमाया है कि अल्लाह ताला मुख्तलिफ ज़माने में अपने अपने ख़ास रसूलों और पैगम्बरों को भेजते हैं और उनके ज़रिए से दूसरी मखलूक को, दूसरे इंसानों को अल्लाह ताला अपना पैगाम पहुँचाते हैं। तो एक तो इन किस्सों का मकसद ये है। दूसरा मकसद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से के सुनाने का ये है कि इस किस्से का अगर निचोड़ और ख़ुलासा निकाला जाए तो इसमें बुनियादी तौर पर तीन चार बातें निकलती है। पहली तौहीद की, दूसरी नबूवत की, तीसरी आखिरत की कि एक दिन क़यामत कायम होने वाली है, और चौथी इबादत की, नमाज की। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में अभी जो आयतें आगे आएगी उसमें यही मफहूम बयान किया गया है। तो काफिरों को, मक्के के काफिरों को ये पैगाम है कि यही बातें तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कह रहे हैं, वो कोई नई बात नहीं लाए। आपसे पहले जितने अंबिया हैं बुनियादी तौर पर सारे अंबिया का मिशन एक ही था कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और हम अल्लाह की तरफ से रसूल बनाकर भेजे गए हैं। ये सारे अंबिया का तौहीद और रिसालत, अल्लाह का एक होना और हमारा रसूल होना, और फिर उसके बाद आखिरत एक दिन आने वाली है, इस ज़िंदगी का हिसाब देना है। ये मोटे मोटे जो उसूल थे वो सारे अंबिया के यहाँ हैं, तो ये कोई अनोखी बात नहीं है। तीसरा पैगाम मक्के के काफिरों को ये देना था कि जैसे अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सख्त जालिम और जाबिर फिरौन की तरफ नबी बनाकर भेजा, ऐसे ही अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तने तनहा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी कुरैश की जमईयत की तरफ नबी बनाकर भेजा है। चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश को दावत देते थे, ज़्यादातर मक्के में वही कबाइल थे, उन्हीं से वास्ता पड़ता था, तो उनकी तरफ अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है। और ऐसे ही अल्लाह ताला ने इससे पहले हज़रत मूसा को भी फ़िरौन की तरफ नबी बनाकर भेजा था। और फ़िरौन तो वक्त का बड़ा बादशाह था, कुरैश, मक्के के कुरैश, तो ये तुम्हारी हुकूमत सिर्फ हिजाज पर या मक्के के आसपास के कबीलों पर है, उससे ज़्यादा नहीं है। हमने इससे पहले हमारे एक ख़ास बंदे को फ़िरौन की तरफ नबी बनाकर भेजा था और उन्होंने फ़िरौन को दावत दी थी। और पांचवा और आखिरी पैगाम, अच्छा चौथा पैगाम अल्लाह ताला इसके ज़रिए से ये देना चाहते थे मक्के के काफिरों को कि तुम अपने मनसूबों पर, अपने हथियारों पर, अपनी ताकतों पर और अपने हथकंडों पर इतराओ नहीं। इससे पहले मूसा के साथ फ़िरौन टकराया था और फ़िरौन तुमसे ज़्यादा ताकतवर था। उसने अना रब्बुकुमुल आला का दावा किया था, अपने परवरदिगार और पैगाम, अपने अल्लाह होने का दावा किया था। फिर भी जब अल्लाह ताला की पकड़ आई और अल्लाह ताला ने उसको अपनी गिरफ्त में और अपना अजाब भेजने का इरादा किया, तो देखो मूसा और फ़िरौन के किस्से में कि क्या हुआ फ़िरौन का। याद रखो ये मक्के के काफिरों, अगर तुम भी हमारे ने भेजे हुए नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टकराओगे तो तुम्हारा भी एक दिन वही अंजाम होगा जो फ़िरौन का हुआ। और फिर बाद में बद्र के मैदान में अबू जहल और दूसरे बड़े बड़े काफिर मारे गए, तो फिर अल्लाह ताला का ये वादा, अल्लाह ताला जो फरमा रहे थे वो पूरा भी हुआ। और पाँचवा पैगाम मक्के के काफिरों को नहीं है, पाँचवा पैगाम ख़ुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उस ज़माने के ईमान वालों को है कि हम ये सारे किस्से आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आपका दिल मजबूती से जमा रहे। ये पहली बार नहीं हुआ इस दुनिया में कि कोई अल्लाह का बंदा खड़ा हुआ और अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए गया और लोगों ने पत्थर मारे, लोगों ने गालियाँ दी, ये पहली बार नहीं हुआ। ये तो बहुत पहले से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने से ये सारा सिलसिला चलता आ रहा है। हम आपके सामने अगले अंबिया के किस्से और अगली कौमों के हालात इसलिए बयान करते हैं वकुल्लन नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइ रुसुल मा नुसब्बितु बिही फुआदक। हम इसलिए ये सारे किस्से अंबिया के बयान करते हैं ताकि तुम्हारा दिल जम जाए, तुमको इस्तिकामत हासिल हो,
तुम मजबूती के साथ जमे रहो और तुमको ये मालूम रहे कि इससे पहले भी ये हालात आते रहे हैं। तो बुनियादी तौर पर ये चार पांच चीज़ें थी जो अल्लाह ताला इस किस्से के ज़रिए से मक्के के काफिरों को और ख़ुद मुसलमानों और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम देना चाहते थे। वहल अता का हदीस मूसा, देखिए अल्लाह ताला ने किस्सा भी कितने प्यारे अंदाज से शुरू किया है। इस आयत का तर्जमा है, ए पैगंबर क्या तुम तक मूसा का वाकया पहुंचा है। आदमी को जब किसी दूसरे आदमी को कोई चीज़ बतलाना है और उसको शौक़ दिलाना है तो आम तौर से डायरेक्ट कोई किस्सा बयान नहीं किया जाता, बल्कि यूँ कहा जाता है, पता है आज गांव में क्या हुआ, अरे तूने सुना कि आज वो सड़क पर क्या हुआ, हादसा हो गया। तो पहले सामने वाले को उभारा जाता है, सुनने की तरफ उसको मुतवज्जे किया जाता है, फिर उसके सामने वो चीज़ बयान की जाती है। तो कुरान पाक भी जो है वो उसी लहजे में कह रहा है, वहल अता का हदीस मूसा, और ए पैगंबर क्या तुम तक मूसा का वाकया पहुंचा। इज़ रआ नारन फ़क़ाल लिअहलिहिम कुतू इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम मिन्हा बिक़बसिन औ अजिदु अलन नार हुदा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ अदवार हैं। पहले वो पैदा हुए उस ज़माने का एक किस्सा है कि कैसे कहाँ पैदा हुए, फिर कैसे फ़िरौन के महल में पहुँचे, फिर अल्लाह ने कैसे बचाया, कैसे फ़िरौन के महल में उनकी तरबियत हुई, फिर दोबारा अपनी वालिदा के घर आए, फिर उनके ज़रिए से क्या ऐसा हुआ तो उनको भाग कर मिस्र छोड़ कर मदियन जाना पड़ा। मदियन गए, वहाँ क्या हुआ, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम एक और पैगम्बर है उनकी साहबजादी से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ। ये सारे किस्से अलग अलग तरह अलग अलग अंदाज में कुरान ने अलग अलग जगहों पर बयान किए हैं। मदियन में 10-12 साल रहने के बाद जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वापस मिस्र आ रहे हैं फिरौन को अल्लाह के हुक्म से दावत देने के लिए, उसका किस्सा यहाँ से शुरू कर रहे हैं। तो आपकी पैदाइश का, आपके निकाह का, वो सारे किस्से कुरान छोड़कर इस सूरत में ये बयान कर रहा है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत शुएब की साहबजादी और अपनी बीवी जो उनकी बीवी थी उनको लेकर मदियन से मिस्र की तरफ आ रहे थे, तो रास्ते में अभी तक नबी नहीं बनाया था अल्लाह ने, रास्ते में सफ़र के दौरान क्या हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ, उस किस्से को बयान कर रहे हैं। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जब वो आ रहे थे रास्ते में तो सख्त अंधेरी रात थी और बे इंतहा सर्दी थी, और फिर उस पर गज़ब ये हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रास्ता भटक गए। फिर उनकी बीवी को उम्मीद से थी, उनकी बीवी पेट में उनकी बीवी के हमल था, बच्चा था। इस हालत में सख्त सर्दी की रात, रास्ता भटक गए, अंधेरी रात, कहीं कुछ सुझाई नहीं दे रहा है, एक आध खादिम बाज़ रिवायत में है कि साथ में था और बाज़ रिवायत में है कि अकेले ये दोनों मियाँ बीवी थे। ऐसी हालत में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक पहाड़ की चोटी पर कुछ आग जल रही है। उस ज़माने में ये दस्तूर था कि मुसाफिरों के लिए जो कोई ऊंची जगह होती थी वहाँ आग जला देते थे, क्योंकि रोशनी होती नहीं थी, मगरिब के बाद सारा अंधेरा हो जाता था, तो मुसाफिरों के लिए आग जला देते थे ताकि वो रास्ता भटक ना जाए और उनको मालूम रहे कि ये रास्ता है। जो लोग मक्का जाते हैं अभी भी वहाँ एक पहाड़ है जबल अबू खुबैस, उसके बारे में बताते हैं कि इस पहाड़ पर पहले के ज़माने में हाजियों के लिए रोशनी की जाती थी, रात को आग जलाई जाती थी, क्योंकि लोग पैदल काफले आते थे ऊँटों पर सवार होकर, घोड़ों पर सवार होकर, तो दूर से जो है वो, जैसे अभी मक्का टावर है, तो पुराने ज़माने में दूर से जो है वो उस पहाड़ पर आग जला दी जाती थी ताकि दूर से हाजी लोग देखें और वो रास्ता न भटक जाए। तो ये पुराने ज़माने का सिस्टम था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि पहाड़ की चोटी पर आग है, तो उन्होंने अपने घर वालों से कहा कि काम करो, तुम यहाँ ठहरो। इत्तेफाक़ की बात है कि घर वालों को जो विलादत से पहले बच्चे के पैदा होने से जो दर्द होता है वो भी शुरू हो गया, तो और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की घबराहट का आलम तारी हो गया कि पता नहीं कब क्या हो जाए। तो घर वालों को कहा कि तुम यहाँ ठहरो, मैं उस पहाड़ पर जाता हूँ, वहाँ रोशनी नज़र आ रही है, तो मैं वहाँ अगर कोई आदमी होगा, कोई आबादी होगी, तो उस आदमी से हम रास्ता पूछ लेंगे, कुछ मदद मांग लेंगे, और अगर कोई नहीं भी हुआ तो कम से कम आग तो जल रही है, मैं आग लेकर आ जाऊँगा और हम जो है वो इस सर्द रात में उस आग के ज़रिए से अपने जिस्म को गर्म रख सकेंगे। ये कहकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ तशरीफ़ ले गए। इस दूसरी आयत में उसी का तज़किरा है, इज़ रआ नारन फ़क़ाल लिअहलिहिम कुतू, जब ये उस वक्त की बात है
जब हजरत मूसा को एक आग नज़र आई तो उन्होंने अपने घर वालों से कहा, तुम यही ठहरो, मैंने एक आग देखी है, शायद मैं उसमें से कोई शौला तुम्हारे पास ले आऊँ या उस आग के पास मुझे रास्ते का पता मिल जाए, कोई बंदा होगा वहाँ तो वो मुझे रास्ते का पता बता देगा। इस आयत करीमा में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फ़क़ाल अली अहली ही, कुरान ये कहता है, उन्होंने अपने अहल से, अपने घर वालों से कहा। घर वालों से कहा का मतलब ये हुआ कि वहाँ बीवी अकेली नहीं थी बल्कि साथ में एक खादिम भी था, बाज़ रिवायत से इसकी तायीद होती है, और बाज़ हज़रात ये कहते हैं कि नहीं, सिर्फ़ बीवी अकेली थी, तो फिर बीवी को अहल क्यों कहा। अहल यानी अहल का मतलब पूरा ख़ानदान होता है, बहुत सारे लोग मुराद होते हैं उसमें। तो बाज़ लोग कहते हैं कि कभी कभी जैसे हम किसी को इज़्ज़त देने के लिए तू के बजाय तुम कहते हैं कि तुम कब तशरीफ़ लाए या आप कहते हैं, तो इस तरह जो है वो अपनी बीवी को चूँकि उस हालत में थे तो इज़्ज़त देने के लिए उनको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस तरह ख़िताब किया। वरना ज़्यादातर मुफस्सिरीन कहते हैं कि नहीं, साथ में एक खादिम भी था। और इस आयत करीमा से एक और बात भी मालूम हुई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी से यूँ फरमाया कि उमकुतु, तुम यहाँ ठहरो, मैं जाता हूँ। मालूम यह हुआ कि जब बीवी किसी मखसूस हालत में हो, बीमारी में हो या किसी उज़्र में हो, तो उस वक्त खिदमत के लिए किसको आगे बढ़ना चाहिए, शौहर को आगे बढ़ना चाहिए। घर के कामकाज में भी ज़रूरत पड़े तो शौहर को हाथ बटाना चाहिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद घर के कामकाज में हाथ बटा देते थे। बाज़ अज़वाजे मुतहरात फरमाती हैं कि कभी आप आटा गूंद लिया करते थे, कभी अपने कपड़े में जो है वो सुई लगाने की ज़रूरत होती थी तो सी लेते थे, कभी अपने चप्पल सीने की ज़रूरत होती तो आप कर लेते थे। तो बहुत सारे घर के काम खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए हैं, इससे शौहर की और मर्द की मर्दांगी पे कोई फ़र्क नहीं आता। देखो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बीवी का लिहाज करते हुए कह रहे हैं। बहुत सी मर्तबा घरों में बीवी बीमार है तो बाज़ मर्तबा शौहर इतने ज़ालिम होते हैं कि बीवी की कैफियत की कोई परवाह नहीं है, वो बीमार है, किस हालत में है, रोज़ खाना पकना या नहीं पकना चाहिए, बस तुम किस हालत में हो, तुम किस पोजीशन में हो, तुम पर इस वक्त क्या असरात हैं, उसकी कोई बात नहीं होती है। तो ऐसी शरीयत हमें तालीम नहीं देती है। शरीयत तो ये तालीम देती है कि अपने घर वालों का बहुत अच्छे से ख्याल रखो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा हो, और फिर ये फरमाया कि वह आना खैर रुकुम लिया अली, और आइडियल मैं हूँ, नमूना मैं हूँ। नमूना फिल्मी हीरो और फिल्मी हीरोइन नहीं है, नमूना नॉवेल्स में जो किरदार दिए जाते हैं वो नहीं है, नमूना मैं हूँ तुम्हारा। वह आना खैर रुकुम लिया अली, मैं अपने घर वालों के साथ सबसे बेहतर हूँ। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, अपने घर वालों का ताउन करते थे। इस मौके से एक मसला भी सुन लेना चाहिए कि खाना पकाकर देना ये बीवी की जिम्मेदारी नहीं है, शरीयत में खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी शौहर की है। वैसे अखलाकी एतबार से वो दे रही है, उसका एहसान है, देना चाहिए, मुआशरे में यही यही सिस्टम है, यही रिवाज है। लेकिन अगर किसी मौके से बीवी मना कर दे, और आप अगर इफ्ता में किसी मुफ्ती साहब से पूछने जाओ या किसी काजी साहब से पूछने जाओ तो वो यही कहेंगे कि इसको निकाह करके आप अपने घर में लाए हैं, खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी उसकी नहीं आपकी। दो चीज़ों की जिम्मेदारी है, एक मकान और दूसरा खिलाना पिलाना, ये शौहर की जिम्मेदारी है, बीवी की जिम्मेदारी नहीं है। वो तो उसका एहसान है कि वो पका कर देती है, उसमें अगर कभी नमक ज़्यादा कम हो गया, कभी मिर्ची ज़्यादा कम हो गई, तो फिर क्या हक बनता है शौहर को कि वो चीखे और चिल्लाए, वो बीवी पर जुल्म ढाए। ये बात जो है वो अखलाक से गिरी हुई हरकत है। सारे गांव में, सारे मोहल्ले में, सारे शहर में, सारे समाज में तो खूब उनके अखलाक के तस्करे हों, और बीवी जो है वो रोज़ उनकी बदअखलाकी पर सब्र के कड़वे घूंट पिए, इसकी इस्लाम तालीम नहीं देता है। इस्लाम ये कहता है कि सबसे अच्छे अखलाक वाला वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छे अखलाक वाला हो। बाहर सारी दुनिया वाह वाह करती फिरे और बीवी आह आह करती रहे, उसकी शरीयत तालीम नहीं देती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इस किरदार से, उनके इस अमल से यही मालूम हुआ कि हमेशा अपने घर वालों का ख्याल रखना चाहिए। बल्कि बाज़ रिवायत में है कि साथ में खादिम भी था। तो कितने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तवाज़ु वाले होंगे, वो चाहते तो खादिम को भी कह सकते थे कि वहाँ आग जल रही है, उस पहाड़ पर चल के आग ले आओ, लेकिन उन्होंने कहा कि तुम यहाँ ठहरो, मैं जाकर ले आता हूँ। इससे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तवाज़ु भी मालूम होती है।
आगे तीसरी आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं फलम्मा अताहा नूदिया या मूसा, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ पर चढ़कर उस आग के करीब गए तो उन्होंने देखा कि अजीब माजरा है, एक दरख्त है और पूरे दरख्त में आग लगी हुई है और आग क्या करती है, पत्तों को जलाती है, लेकिन जैसे जैसे हवा आती है आग ज़्यादा भड़कती है, वो पत्ते और हरे होते हैं, जैसे पानी पिलाने से पत्ता हरा होता है ना, तो वो आग ऐसी थी कि उससे पत्ते हरे हो रहे हैं, जितनी आग तेज़ हो रही है पत्ता हरा हो रहा है और जो है वो पत्ते में सरसब्जी और शादाबी आ रही है। बहुत हैरानी हुई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, थोड़ी देर वो खड़े रहे कि अभी जो है वो कोई शाख, उसकी कोई शाख या कोई पत्ता या कोई डंडी जो है वो जल कर नीचे गिरेगी तो मैं नीचे खींच लूँगा और उसी से आग जला लूँगा। बहुत देर तक वहाँ खड़े रहे, कुछ गिरा नहीं नीचे, बल्कि वो आग, वो दरख्त तो और ज़्यादा जो है वो ताज़ा होता रहा और ज़्यादा उसमें हरियाली आती गई। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सोचा कि मैं करीब में से कोई घास वास लेकर वो आग में जलाकर फिर मैं चला जाता हूँ, ये आग कैसी है वो जाने, मुझे क्या है, मुझे तो आग लेना है। तो करीब में गए तो वो दरख्त जिसमें आग लगी हुई थी वो पीछे हटा, वो आग पीछे जाने लगी, जैसे जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम करीब जा रहे हैं वो आग पीछे जा रही। अब कुदरती तौर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में खौफ पैदा हो गया, एक ख़ास किस्म का डर पैदा हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पलटे जाने के लिए, जो ही पलटे तो वो आग करीब आ गई, तो फिर जो है वो अचानक उसमें से आवाज़ आई या मूसा, ए मूसा, और फिर वो आगे जो पूरा मज़मून है वो मज़मून अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, फलम्मा अताहा नूदिया या मूसा, चुनांचे जब वो आग के पास पहुँचे तो उन्हें आवाज़ दी गई कि ए मूसा। रिवायतों में है कि जब वो उस दरख्त में से आवाज़ आई ए मूसा, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा लब्बैक लब्बैक लब्बैक, दो चार मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं हाज़िर हूँ मैं हाज़िर हूँ, क्योंकि वहाँ कोई नज़र नहीं आ रहा था। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ख़ुद पूछा, आगे इस आयत में ये है कि आगे अल्लाह ताला ने उसमें से आवाज़ आई और आवाज़ में से ये कहा गया कि ए मूसा इन्नी अना रब्बुक, मैं तुम्हारा परवरदिगार हूँ, मैं तुम्हारा रब हूँ। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि हाँ मैं आवाज़ तो सुन रहा हूँ लेकिन मैं करीब में किसी को देख नहीं रहा हूँ, असल में वो आग नहीं थी, अल्लाह ताला का जलवा था उस दरख्त पर, अल्लाह की तजल्ली थी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि मैं तुमको कहीं देख नहीं पा रहा हूँ, आप हैं कहाँ, आवाज़ तो मैं सुन रहा हूँ। अच्छा, ये आवाज़ भी अजीब किस्म की थी, हम कहीं जाए तो आवाज़ एक ख़ास तरीके से एक ख़ास तरफ से आती है, हर तरफ से आवाज़ नहीं आती है, आदमी यहाँ से बोलेगा तो उस तरफ से आवाज़ आएगी, इसीलिए आदमी आवाज़ सुनकर अंदाज़ा लगा लेता है कि कहाँ से आवाज़ आ रही। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये जो आवाज़ आई थी वो उलमा ने लिखा है चारों तरफ से आई थी, और आवाज़ हम आवाज़ आए तो कान से सुनते हैं, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मौजीज़ा था कि उस आवाज़ को आपके हर उज़्व ने सुना, आँख तो देखने का काम करती है वो सुनती नहीं, लेकिन वो ऐसी आवाज़ थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सारे जिस्म ने सुना और चारों तरफ से आई। ऐसी कुछ और चीज़ें हुई जिससे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि वाकई ये मेरे परवरदिगार की आवाज़ है। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि मैं आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ लेकिन आपको देख नहीं पा रहा हूँ, आप हैं कहाँ, तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से कहा गया कि मैं तुम्हारे सामने, तुम्हारे पीछे, तुम्हारे ऊपर, तुम्हारे दाएं बाएं, हर जगह मैं तुम्हारे साथ हूँ। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आप ये जो मेरे साथ बातचीत कर रहे हैं आप खुद बात कर रहे हैं या किसी फरिश्ते के ज़रिए से बात हो रही है, तो अल्लाह ताला की तरफ से कहा गया कि मैं खुद कलाम कर रहा हूँ तुमसे। इसीलिए हज़रत मूसा को कलीमुल्लाह कहते हैं, कलीम कलाम से बनाए, अल्लाह से बातचीत करने वाले नबी, और किसी नबी को ये खसूसियत नहीं मिली है कि उन्होंने अल्लाह से बराह रास्त, अल्लाह से डायरेक्ट उन्होंने इस दुनिया में बात की हो, किसी नबी को नहीं, हज़रत इब्राहिम को भी नहीं, हज़रत ईसा को भी नहीं, सिर्फ़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खसूसियत है कि उन्होंने इस दुनिया में डायरेक्ट अल्लाह से बात की और अल्लाह की आवाज़ अपने कानों से सुनी है। सवाल ये है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो गए थे मेराज पे, और मेराज पे अल्लाह से सामने फ़ेस टू फेस रू बरू अल्लाह ताला से मुलाकात हुई और बातचीत हुई, खुद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में बयान फरमाया। तो हज़रत मूसा कलीमुल्लाह है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कलीमुल्लाह होने चाहिए। तो उलमा ने लिखा है कि ये बातचीत हुई थी कहाँ, मेराज में, इस दुनिया में नहीं, उस दुनिया में हुई थी। और बात इसकी है कि इस दुनिया में किसने अल्लाह से बराह रास्त बात की,
तो वो सिर्फ़ हज़रत मूसा है। इसीलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्ला कहा जाता है। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पहुँचे और उस दरख्त में से आवाज़ आई, उस आवाज़ में ये बातें कही गई, फलम्मा अताहा नूदिया या मूसा, चुनांचे जब वो मूसा आग के पास पहुँचे तो उन्हें आवाज़ दी गई कि ए मूसा, इन्नी अना रब्बुका फ़ख्ला अना अलैक, यकीन से जान लो कि मैं ही तुम्हारा रब हूँ। बात हमेशा अल्लाह ताला कहाँ से शुरू करते हैं, तौहीद के ज़रिए से बात शुरू होती है कि मैं ही तुम्हारा रब हूँ। फ़ख्ला अना अलैक इन्नक बिल वादिल मुकद्दस तुआ, अब तुम अपने जूते उतार दो, तुम इस वक्त तुआ की मुकद्दस वादी में हो। क्या करवाया आवाज़ से, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अपने जूते उतारो। यहीं से उलमा ने लिखा है कि इससे ये मालूम हुआ कि जब आप किसी मुकद्दस और मुतबर्रक जगह में जाओ तो वहाँ जूते उतार देना उस जगह के अदब में शामिल है। इसीलिए जब हम मस्जिद में आते हैं तो बाहर क्या कर देते हैं, जूते उतार देते हैं। और ये उस ज़माने का सिस्टम, बल्कि आज भी जितनी भी अहम जगह, चाहे वो दूसरे मजाहिब और दूसरे धर्मों में हो, अगर वो उनके यहाँ मुकद्दस जगह समझी जाती है तो लोग चप्पल उतार देते हैं और फिर उसके बाद अंदर आते हैं। दूसरा ये कि अल्लाह ताला ने आगे फरमाया, इन्नका बिल वादिल मुकद्दस तुआ, आप एक बहुत बाबरकत वादी में हैं, एक बाबरकत मैदान में हैं। अल्लाह ताला ये चाहते थे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चप्पल उतार दें तो उनके पैर इस मुकद्दस वादी के साथ डायरेक्ट टच हो जाएं, चप्पल का वास्ता भी दरमियान में न रहे। इसलिए जो है वो इस वादी की बरकत हासिल करने के लिए उनको चप्पल पहनवाए, चप्पल उतरवाने के लिए अल्लाह ताला ने फरमाया। और बाज़ उलमा ने कहा है कि क्योंकि अल्लाह ताला आगे उनको नबी बना रहे हैं और अल्लाह ताला बातचीत कर रहे हैं, और अल्लाह ताला के साथ बातचीत एक बहुत बड़ी अजमत वाला काम है, और जब अजमत वाला काम हो तो उस वक्त आदमी की हैयत और उसकी हालत कैसी होनी चाहिए, तवाज़ु वाली होनी चाहिए। इसलिए जब बड़े बड़े बादशाहों के यहाँ जब दादो दहिश के लिए कुछ अवाम को देने के लिए पहले ज़माने में बुलाया जाता था तो वो सब चप्पल उतार के और बिल्कुल आजिज़ी और फ़कीरी की हालत में जाते थे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप अपने जूते उतार दो, ये बड़ी बाबरकत और मुक़द्दस वादी है और एक बहुत अहम काम हम तुम्हारे सुपुर्द करने जा रहे हैं। हमारे अकाबिर में दारुल उलूम देवबंद जिन्होंने बनाया, हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब नानोची रहमतुल्लाह अलैह, उनके बारे में किताब लिखी गई है। उस किताब में उनके मुतालिक लिखा है कि जब हज़रत मदीना गए तो मदीने मुनव्वरा जब तक हज़रत का क़याम रहा कभी जूते नहीं पहने। लोगों ने उनसे कहा कि आप जूते नहीं पहन रहे, हालांकि उस ज़माने में तो सारा रेगिस्तान था, पूरा रेत रेत था और रेत बहुत गर्म होती है, तो आप जूते नहीं पहनते हैं। मदीने की जहाँ से एंट्री, जहाँ से उसकी हदूद शुरू होती है, वहाँ से उन्होंने जूते निकाल दिए और अपने हाथ में रख लिए। कहा आप जूते क्यों नहीं पहनते हैं, कहा मैं पहनना तो चाहता हूँ, मुझे भी गर्मी लग रही है पैरों में, लेकिन जब मैं चप्पल पहनकर चलने को सोचता हूँ तो ये ख्याल आता है कि कहीं इसी जगह मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम पड़े होंगे, तो कहीं ऐसा ना हो कि कासिम का कदम सरकार के नक्शे कदम पर आ जाए, कहीं इसी जगह अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा के पैर पड़े हो, तो इसी जगह बिलाल और खब्बाब और अम्मार और यासिर के पैर पड़े हो, तो मुझे एक ख़ास किस्म, मुझे गिल्टी सी महसूस होती है, एक बेअदबी सी महसूस होती है कि मैं मदीना की इस मुबारक बस्ती में बग़ैर चप्पल के चलूँ। आदमी पहनकर चल सकता है, ये इश्क की बात है, मोहब्बत की बात है, जब आदमी को किसी से मोहब्बत होती है तो फिर वो ऐसा काम भी कर गुजरता है जिसकी दूसरे लोग हिम्मत नहीं कर पाते हैं या सोच नहीं पाते हैं। बहरहाल इसीलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप पहले अपने जूते उतार लीजिए। जूते उतारने से ये बात भी, एक मसला भी समझ लेना चाहिए जिसकी आम तौर से ज़रूरत पड़ती है, मस्जिदों में हम आते हैं तो जूते उतार कर आते हैं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आम अहवाल में यही था कि सहाबा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के वक्त जूते उतार कर नमाज पढ़ते थे, जूते पहन कर नहीं। अलबत्ता बाज़ रिवायत से साबित है कि जूते पहन कर नमाज पढ़िए, वो शायद सफ़र की हालत में या कहीं मैदान में मौका रहा हो तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने सफ़र की हालत में हो सकता है कि जूते पहन कर नमाज़ पढ़ी हो, वरना उलमा ने लिखा है कि आम हालात में जूते उतार कर ही नमाज़ पढ़ना चाहिए। अच्छा, जब हम नमाज जनाजा पढ़ते हैं वहाँ इसका मौका आता है जूते पहनकर नमाज़ पढ़ने का मसला, तो उसमें ये मसला याद होना चाहिए कि अगर हम जूता पहनकर नमाज़ पढ़ रहे हैं तो फिर उस सूरत में जूता भी पाक होना ज़रूरी है और जो नीचे जगह है वो जगह भी पाक होना ज़रूरी है।
और अगर हम जूता उतार देते हैं चप्पल पर, जूते पर जो है वो पैर रख के, तो सिर्फ ऊपर का हिस्सा पाक होना ज़रूरी है, अगर नीचे का हिस्सा पाक नहीं हुआ तो भी चलेगा। जो जूते का निचला हिस्सा है, जूता अगर पहना है तो पूरा जूता पाक होना चाहिए, और अगर पहना नहीं है बल्कि निकाल कर उस पर अपना पैर रखा हुआ है तो सिर्फ ऊपर का हिस्सा पाक होगा तो चल जाएगा, नीचे के हिस्से का पाक होना ज़रूरी नहीं है। इसलिए आम तौर से हम देखते हैं कि नमाज जनाजा में लोग जूता उतार देते हैं, या तो सामने रख देते हैं या फिर उस पर अपना पाँव रखते हैं, तो ये मसला सामने रहना चाहिए। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वह अनख्तरतुक फस्तमी लिमा यूहा, कि ए मूसा मैंने तुम्हें नबुवत के लिए मुंतखब किया है। देखो नबुवत अल्लाह ताला चूज़ करते हैं नबुवत के लिए, कोई आदमी रात को सोया और सुबह उठ के कहे कि मैं नबी हो गया तो ऐसा नहीं होता। नबुवत के लिए अल्लाह ताला मुंतखब फरमाते हैं, जिसको अल्लाह ताला चूज़ करेंगे मुंतखब फरमाएंगे वही नबी बन सकता है। कोई आदमी अपनी कोशिश से मेहनत से कि मैंने इतनी इबादत कर डाली, मैंने इतनी इबादत कर डाली, इतने रोज़े रख डाले कि अब मैं नबी हो गया, ऐसा नहीं होता है। वह अनख्तरतुक फस्तमी लिमा यूहा, और मैंने तुम्हें नबुवत के लिए मुंतखब किया है, लिहाजा जो बात वही के ज़रिए कही जा रही है फस्तमी उसको गौर से सुनो। इससे मालूम हुआ कि अल्लाह के कलाम के सुनने का अदब यह है कि उसको गौर से सुनना चाहिए। उसमें गौर से सुनने के लिए क्या करना, तो मुफस्सिरीन ने इस आयत में लिखा है कि चार काम करने चाहिए। एक तो गौर से सुनना चाहिए, दूसरा काम उसके सिलसिले में यह करना चाहिए कि आदमी बैठे हुए कोई ऐसी हरकत या किसी ऐसी चीज़ के साथ खेले नहीं जिसकी वजह से उसका ध्यान दूसरी तरफ चला जाए, और तीसरा ये करना चाहिए कि जो अल्लाह का कलाम पढ़ा जा रहा है उसको समझने के लिए उसकी तरफ ध्यान दिया जाना चाहिए। ये चंद बातें कुरान पाक के आदाब के सिलसिले में लिखी है, और ये भी लिखी है कि आज़ा पुरसकून हो। जैसे हम तरावी में नमाज़ पढ़ रहे हैं, अल्लाह का कलाम सुन रहे हैं, तो आज़ा पुरसकून रहने चाहिए, बहुत ज़्यादा हरकत या बहुत ज़्यादा खुजाना ये वगैरह कुरान पाक के सुनने के आदाब के ख़िलाफ़ हैं। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम तुम्हारी तरफ वही भेज रहे हैं, हमने तुमको नबी बनाया है, फस्तमी तुम गौर से सुनो। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी व अक़िमिस सलात लिज़िक्री। हकीकत यह है कि मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, इसलिए मेरी इबादत करो और मुझे याद रखने के लिए नमाज कायम करो। तौहीद बयान फरमाई, नबुवत बयान फरमाई, और नबुवत के बाद इबादत बयान फरमाई, और इबादत में भी सबसे अहम किसको ज़िक्र किया, नमाज को ज़िक्र किया, क्योंकि नमाज आदमी की ज़िंदगी में जितनी इबादतें हैं उन सब इबादतों में सबसे अहम नमाज है। और नमाज के साथ अल्लाह ने क्या लफ्ज़ ज़िक्र किया, व अक़िमिस सलात लिज़िक्री, मुझे याद रखने के लिए नमाज कायम करो। यही वजह है कि दिन में 5 वक्त में अलग अलग नमाजें पढ़वाई जाती हैं। अगर अल्लाह ताला चाहते तो फजर में बुलाकर या सुबह सवेरे 9 बजे बुलाकर कह देते कि एक साथ 5 नमाजें पढ़ लो ताकि दिन भर छुट्टी रहे, ऐसा नहीं है। अलग अलग वक्फे से अल्लाह ताला ने नमाजें रखी है, क्योंकि दुनिया ऐसी चीज़ है ना कि आदमी उसमें उलझकर अल्लाह को भूल जाता है। अल्लाह ताला ने नमाजें इसलिए दी है ताकि आदमी अल्लाह को याद रखे, तो हर थोड़े थोड़े वक्फे के बाद अल्लाह ताला मस्जिद में बुलाते हैं। मौज़िन जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से कहता है हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलफलाह हय्या अलफलाह, के कामयाबी की तरफ आओ। दुनिया में, खेत में, दुकान में, मकान में, फैक्ट्रियों में, उसमें कामयाबी नहीं है, कामयाबी अल्लाह ने कहाँ रखी है, नमाज में रखी है। तो इसीलिए अलग अलग वक्फे से अल्लाह ताला ने नमाजों का वक्त रखा है ताकि बंदा नमाज में अल्लाह को याद करे। और नमाज अल्लाह का जिक्र ही है, आदमी नमाज शुरू से लेकर आखिर तक, नमाज तकबीर से लेकर सलाम तक में नमाज में क्या होता है, अल्लाह का जिक्र होता है। यहाँ तक कि ज़ुबान से तो जिक्र होता ही होता है, दिल और दिमाग भी अल्लाह की तरफ रखना है, बल्कि जो आज़ा है वो आज़ा भी अमलन प्रैक्टिकली अल्लाह के जिक्र और अल्लाह की याद में है। इसलिए नमाज में जैसे चाहे आदमी खड़ा नहीं रह सकता है, उसकी एक मखसूस हैयत है कि इस तरह हाथ बांधना है, रुकू में ऐसे जाना है, सजदा ऐसे करना है। वो ये पूरी नमाज में आदमी का हर हर उज्व, निगाह कहाँ रखनी है, दिल में क्या सोचना है, दिमाग आपका कहाँ होगा, हाथ आपके कहाँ होंगे, सारी चीज़ें अल्लाह के हुक्म से चल रही है। गोया ये पैगाम है कि नमाज अल्लाह को याद करने के लिए है, और नमाज इसलिए है कि जो आदमी अल्लाह को याद करता है अल्लाह ताला उसको याद रखते हैं,
और जो आदमी अल्लाह को भूल जाता है, अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाता है, तो उसके दिल पर शैतान कब्ज़ा जमा लेता है। ये किताबों में लिखा हुआ है कि जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल होता है, शैतान उसके दिल पर कब्ज़ा जमा लेता है। फिर आगे अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, इन्नस साअत आतियतुन अकादु उख्फीहा लितुज्ज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा तसअ, यकीन रखो कि क़यामत की घड़ी आने वाली है, मैं उसके वक्त को खुफिया रखना चाहता हूँ, छुपा हुआ रखना चाहता हूँ, ताकि हर शख्स को उसके किए का बदला मिले। क़यामत का इस आयत में अल्लाह ताला ने तज़किरा फरमाया, पहले नबूवत का, तौहीद का, फिर नबूवत का, और फिर क़यामत का। ये बुनियादी अकीदे हैं, इनके बगैर कोई मुसलमान मुसलमान नहीं हो सकता। और क़यामत के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि मैं उसको छुपा हुआ रखूँगा, किसी को मालूम नहीं होगा कि क़यामत कब आएगी, अल्लाह ताला ही को मालूम, हत्ता के किसी नबी को भी नहीं मालूम। पांच चीज़ें ऐसी हैं जिसका इल्म अल्लाह ने किसी को नहीं दिया है, उसमें से एक है कि क़यामत कब आएगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बाज़ निशानियाँ बताई हैं, लेकिन उन निशानियों को देखकर भी कोई नहीं बता सकता। इसलिए जो लोग ये कहते हैं 2024 में क़यामत आ जाएगी और फलाने वक्त क़यामत, वो अपना अंदाज़ा ज़िक्र करते हैं और फिर उनको शर्मिंदा होना पड़ता है जब वो क़यामत नहीं आती। कभी कहते हैं 22 में आएगी, 24 में आएगी, फिर वो नहीं आती है। इसलिए उलमा कहते हैं, हमारे उस्ताद मुफ्ती महमूद साहब बारडोली दामत बरकातुहुल आलिया, उन्होंने इमाम महदी रदी अल्लाह अनु पर एक किताब लिखी, उसमें उन्होंने लिखा है कि आप अपनी तरफ से टाइम नहीं दे सकते हैं। जो कुछ हदीस में है वो बयान कीजिए कि हुजूर ने ये निशानी बताई, ये निशानी, लेकिन फिक्स टाइम नहीं दे सकते हैं, क्योंकि वो अल्लाह के सिवा किसी को नहीं मालूम है। खुद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि मैं क़यामत कब आएगी उसको मैं पोशीदा रखूँगा, और क्यों आएगी, लितुज्ज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा तसअ, ताकि हर शख्स को उसके किए का बदला मिले। इसलिए हमेशा याद रखना चाहिए कि आज जो कुछ कर रहे हैं, कल को क़यामत में अच्छा कर रहे हैं तो इसका बदला पाएंगे, बुरा कर रहे हैं तो उसकी सज़ा होगी। फ़ला यसुद्दन्नक, आखिरी आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, फ़ला यसुद्दन्नक अन्हा मन ला युमिनु बिहा वत्तबअ हवाहु फतर्दा, लिहाजा कोई ऐसा शख्स तुम्हें इससे हरगिज़ गाफिल न करने पाए जो इस क़यामत पर ईमान न रखता हो और अपनी ख्वाहिशात के पीछे पर चलता हो, वरना तुम हलाकत में पड़ जाओगे। इस आयत में गोया अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कह रहे कि हमने तुम्हें बता दिया कि क़यामत आने वाली है और हम आपके परवरदिगार हैं और तुमको नबी बनाया है, लेकिन तुम किसी दूसरे की सोहबत से गलत फहमी में मत पड़ जाना। किसी काफिर की सोहबत में बैठकर ये नहीं सोचना कि क़यामत नहीं आने वाली है और इसी दुनिया की ज़िंदगी। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम किसी के साथ कहाँ बैठने वाले थे, और अगर बैठते भी तो वो थोड़ी मुतासिर होने वाले थे। अल्लाह ताला ऐसा करते हैं कि कोई बात नबी को कहते हैं, लेकिन नबी को ज़रूरत नहीं है उस बात की, नबी के वास्ते से कौम को ये पैगाम दिया जाता है कि तुम गलत लोगों की सोहबत में नहीं बैठना, वरना तुम्हारे अकीदे बिगड़ जाएंगे, तुम्हारे अकीदों पर जद पड़ जाएगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं वरना तुम हलाकत में पड़ जाओगे। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि बिला ज़रूरत के काफिरों के साथ ताल्लुक़ नहीं रखना चाहिए। ठीक है, कारोबार में है तो अलग बात है, खेत में ज़रूरत पड़ती है तो अलग बात है, और सफ़र में अगर कभी मौका मिल गया अलग बात है, लेकिन एक आदमी के पास फारिग वक्त है, वो फारिग वक्त में जाकर गांव में, इससे पहले भी मैंने कहा था कि हमारे देहातों में पहले इसका माहौल नहीं था कि गांव के अतराफ में रहने वाले गैर मुस्लिमों के साथ उनके पास जाकर हमारे बच्चे बैठे। अब धीरे धीरे हमारे देहातों में ये माहौल आने लगा है, जिसकी वजह से उनकी सी खराबी हमारे बच्चों में भी आने लगी। अब वो भी चड्डे पहनने लगे, वो भी जो है वो हाथों में और गले में चैन लटकाने लगे। ये हमारी तहजीब नहीं थी, इस्लाम ये सब नहीं बताता, और ना हमारे बाप दादा ने ये सब किया है। तो ये सारी उनकी खराबियां और बुराइयां इसलिए आ रही है कि हमारे लोग उनके साथ बैठने गए। इसी को कुरान मना करता है कि देखो काफिरों के साथ बिला वजह ना बैठो, वरना तुम्हारे दिल में ईमान का जो पुख्ता और पक्का अकीदा तुम्हारे बाप दादा का दिया हुआ और कुरान और हदीस का सिखलाया हुआ है, वो डावाडोल हो जाएगा, और अगर वो डावाडोल हुआ तो तुम हलाकत में पड़ जाओगे। नबी को उसकी ज़रूरत नहीं थी, बल्कि नबी के वास्ते से कौम को ये पैगाम दिया जा रहा है, और साथ साथ में नबी को ये भी कहा जा रहा है कि कोई कितनी भी बड़ी हस्ती हो जाए, शरीयत के अहकाम से कोई भी ऊंचा नहीं है। इसलिए कोई, जैसे बाज़ मरतबा हमारे बाज़ मुसलमान भाइयों में ऐसे लोग हैं जो दरगाहों पे बैठते हैं और ये कहते हैं कि इतनी हमने ज़्यादा इबादत और रियाजत कर ली कि अल्लाह ताला ने नमाज माफ़ कर दी। नमाज किसी से माफ़ नहीं हो सकती है मरते दम तक। कोई कितना भी बड़ा वली कुतुब अब्दाल भी हो जाए, जो शरीयत के अहकाम हैं वो सब के लिए हैं।
रोज़ा सबके लिए है, नमाज सबके लिए, हज की शराइत पाई जाती है तो हज सबके लिए है। शरीयत का कोई हुक्म शरीयत के बतलाए बगैर आदमी अस खुद अपनी तरफ से कह दे कि ख्वाब में मुझे मालूम हुआ, ऐसा कोई ख्वाब वाब नहीं होता, और अगर है तो वो धोखा है। वरना जो आदमी ज़िंदा है, इस्लाम का कलमा पढ़ता है, तो उसके लिए नमाज ज़रूरी है। नमाज और इस्लाम के बग़ैर उसका कोई इस्लाम में हिस्सा नहीं है। फ़ला यसुद्दन्नका अन्हा मन ला युमिनु बिहा वत्तबअ हवाहु फतरदा। इस आयत में अल्लाह ताला ने यही मज़मून बयान फरमाया कि अपने आप को गलत और बुरी सोहबतों से अपने आप को बचाना चाहिए। इन 8-9 आयतों का ख़ुलासा यह हुआ कि पहले अल्लाह ताला ने तौहीद को बयान किया, फिर नबुवत को बयान किया, फिर इबादत को बयान किया, और इबादत में सबसे अहम नमाज को बयान किया, और नमाज के बाद अल्लाह ताला ने क़यामत का जिक्र किया। जो नमाज पढ़ेगा क़यामत में उसके लिए नूर होगा, और जो नमाज नहीं पढ़ेगा क़यामत में हदीस में आता है उसके लिए अंधेरा होगा। अंधेरे में आदमी जन्नत तक का सफ़र कैसे तय कर पाएगा? अल्लाह ताला हम सबको नमाज के पढ़ने की और जमात के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما اے اللہ اپنی مرضیات پر زیادہ سے زیادہ ज़्यादा चला कर ए अल्लाह तेरी नामर्ज़ियात पर चलने से हमारी पूरी पूरी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह आफियत के साथ हमें और हमारे घर वालों और हमारी औलाद को नमाज का कायम करने वाला बना। ए अल्लाह नमाज का नूर हमारी ज़िंदगी में दाखिल फरमा। ए अल्लाह नमाज के ज़रिए हमारी बस्ती और हमारे घरों को आबाद फरमा। ए अल्लाह नमाज का इश्क और मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा फरमा। ए अल्लाह जमात के साथ नमाज पढ़ने की तौफीक और सआदत अता फरमा। ए अल्लाह हम हर मरतबा नियतें करते हैं प्यारे अल्लाह, लेकिन फिर ये नियतें टूट जाती है। अल्लाह आपके बाद पक्की नियत करते हैं कि हम जमात के साथ नमाज पढ़ेंगे। अल्लाह आप अपनी रहमत हमारी नियतों में शामिल फरमा दीजिए। अल्लाह आप अपनी नुसरत और मदद शामिल फरमा दीजिए। अल्लाह आप चाहेंगे, अल्लाह आप तौफीक अता फरमाएंगे, अल्लाह आप अपनी रहमत का मामला फरमाएंगे तो अल्लाह हम नमाज जमात के साथ पढ़ पाएंगे। अल्लाह नहीं तो हम तो इतने गाफिल हैं कि अल्लाह शैतान के हमलों की नज़र हो जाते हैं। अल्लाह शैतान और नफ्स हमसे गफलत करवा देते हैं। अल्लाह शैतान और नफ्स के शर और बुराई से हम आपकी पनाह में आते हैं। अल्लाह हमको बाजमात अल्लाह नमाज पढ़ने की तौफीक और सहादत अता फरमा। अल्लाह सफ़े अव्वल की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह वक्त से पहले तेरे घर में आकर अल्लाह बैठने की और अल्लाह तेरे घर की फ़िज़ा से मानूस होने की तौफीक और सहादत अता फरमा। अल्लाह हमारी ज़िंदगी की दुनिया और आखिरत की तमाम जायज़ उमूरों की अल्लाह तू अपने ख़जाना गैब से किफ़ालत फरमा। अल्लाह यहाँ मौजूद तेरे तमाम बंदों की जायज़ और नेक मुरादें पूरी फरमा। अल्लाह हमारे जो रिश्तेदार और मरहूमीन चले गए अल्लाह उनकी ख़बर को नूर से भर दे। अल्लाह रहमतों और मग़फ़िरतों से ढांप ले। अल्लाह हम जो लोग ज़िंदा हैं या हमारे जो रिश्तेदार ज़िंदा हैं अल्लाह उन सबको आफ़ियत और सेहत के साथ ईमान व इस्लाम पर क़ायम और बाकी फरमा। अल्लाह दुनिया और आखिरत की हमारी तमाम जायज़ और नेक मुरादों को पूरी फरमा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैर की लाइन से जितनी दुआएं मांगी और बतलाईं हमें और पूरी उम्मत को अता फरमा। जिन शुरूर से पनाह चाहिए उनसे हमारी और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा। महज अपने फजल और करम से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल हमारी दुआओं को कबूल फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا رحمن الرحيم।